कि चुनाव के बाद गैस सिलेंडर के दाम और बढ़ जाएंगे। छुट्टे जानवर की बहुत बड़ी समस्या है। 1000 करोड़ रुपए एक दिन में कमाते हैं। उत्तर प्रदेश के अमेठी के जगदीशपुर विधानसभा में रामलीला मैदान में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने कांग्रेस प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। अमेठी में चुनाव प्रचार शुरू करने से पहले लखनऊ में मरी माता मंदिर में प्रियंका गांधी ने पूजा अर्चना भी की। अमेठी में प्रियंका गांधी का पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। प्रियंका गांधी ने बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि पिछले 5 सालों में युवाओं को रोजगार नहीं मिला है, जबकि 12 लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं। नोटबंदी और जीएसटी से छोटे व्यापार की कमर तोड़ दी, जिससे रोजगार को खत्म किया गया। बड़ी बड़ी कंपनियों को सरकार बेच रही है, तो रोजगार कहां से मिलेगा? आप रोजगार की बात लीजिए। यहाँ पे कितने नौजवान हैं? हाथ उठाइए। आप में से कितनों को पिछले 5 सालों में रोजगार मिला? नहीं मिला? कोई एक ऐसा नौजवान है जो हाथ उठाकर कह सकता है कि सरकार ने पिछले 5 सालों में आपको रोजगार दिलवाया? नहीं है। अब मैं रोजगार के बारे में कुछ बताती हूँ आपको। 12 लाख रोजगार सरकारी पद 12 लाख खाली पड़े हैं। 5 साल बीत गए, योगी जी की सरकार रही, केंद्र में मोदी जी की सरकार रही। 5 साल बीत गए, खुद कहते हैं कि 4 लाख रोजगार की उन्होंने एप्लीकेशन खोले हैं और 4 लाख से कम ही रोजगार दिलवाए हैं। ठीक है। जब पिछला चुनाव था तो कहते थे 70 लाख रोजगार दिलवाएंगे। सच्चाई यह है कि 12 लाख पद खाली है, उनमें से मात्र 4 लाख की एप्लीकेशन भी खोले गए हैं और बाकी सारे खाली के खाली पड़े हैं। प्रियंका गांधी ने किसानों के मुद्दे को लेकर कहा कि बीजेपी सरकार में किसानों को खाद नहीं मिली, सिंचाई के लिए बिजली का बिल बड़ा वसूला गया, छुट्टे जानवरों के चलते खेत में चौकीदारी करने को किसान मजबूर हैं। वहीं पीएम मोदी को अब पता चला है कि यूपी में छुट्टे जानवरों की दिक्कत है, जबकि 3 सालों से मैं सरकार से किसानों की परेशानियों के बारे में लिखित रूप से बता रही हूं। ट्रंप को खांसी आती है तो पीएम मोदी पत्र लिखते हैं, परंतु देश के किसानों का दर्द पता नहीं होता। प्रियंका गांधी ने महंगाई के बारे में बोलते हुए कहा कि मोदी सरकार में महंगाई बेतहाशा बढ़ी है। सरसों का तेल, पेट्रोल, डीजल और सिलेंडर समेत सब कुछ महंगा हो गया है। प्रियंका गांधी ने कहा कि कांग्रेस की सरकार में अमेठी में कंपनियां लगाई गई, रोजगार आया था। किसानों की बात करिए। किसानों को उपज का दाम नहीं मिलता, खाद नहीं मिलती। किसान बेचारे खाद की लाइन में खड़े खड़े, ललितपुर बुंदेलखंड में देखिए, खड़े खड़े उनकी मृत्यु हो गई। कई किसान हैं जो आत्महत्या कर लिए क्योंकि उपज का दाम नहीं मिल रहा है। छुट्टे जानवर की इतनी बड़ी समस्या है। सुबह शाम मेहनत करनी पड़ती है, चौकीदारी करनी पड़ती है अपने खेतों की, कमाई नहीं हो रही है, खाद नहीं मिल रहा है, तो किसान भी बहुत परेशान है। अब इसके बारे में क्या कहती है सरकार? प्रधानमंत्री मोदी जी उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार के लिए आए 4-5 दिन पहले। उन्होंने कहा कि ये जो छुट्टे जानवर की परेशानी है, की समस्या है, इसके बारे में मुझे आज संज्ञान हुआ है। अभी पता चला है कि उत्तर प्रदेश के जितने भी किसान हैं वो इस समस्या से जूझ रहे हैं। अब बताइए, पिछले चुनाव में मैं यहाँ आई थी 2019 में, मैंने जब भाषण दिया यही जगदीशपुर में, तब मैंने कहा था कि छुट्टे जानवर की बहुत बड़ी समस्या है, इसको सुलझाने का काम होना चाहिए। कांग्रेस के हर नेता ने कहा। 3 सालों में मैंने मुख्यमंत्री जी को चिट्ठियां भी लिखी कि देखिए बहुत बड़ी समस्या है, इसका कुछ करिए, किसान जूझ रहा है। अब कह रहे कि हमें मालूम ही नहीं था। आप मुख्यमंत्री आपका, सरकार आपकी, केंद्र में सरकार आपकी, वहां अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप जी खांसते हैं, आपको पता चल जाता है, आप चिट्ठी लिख लेते हैं उनको। यहाँ
किसान मर रहा है, जूझ रहा है परेशानियों से। किसान 27 से 30 रुपए प्रतिदिन कमा नहीं पा रहा है। आपके बड़े बड़े उद्योगपति मित्र जिनको आप पूरे देश की संपत्ति सौंप रहे हैं, 1000 करोड़ रुपए एक दिन में कमाते हैं, 1000 करोड़ रुपए एक दिन में, और आप कह रहे हैं कि आपको किसान की परेशानियां नहीं मालूम। तो ये रही किसान की कहानी। अब आप चलिए महंगाई पर। महंगाई हद से ज्यादा बढ़ गई है मेरी बहनें। यहाँ कितने का आता है कड़वा तेल? यहाँ 220, परसों में कहीं और थी, वहां 240 हो गया। एक दिहाड़ी कितनी है? एक दिहाड़ी से एक भी बोतल नहीं मिल रही है, मुश्किल से एक बोतल मिल जाती है। पेट्रोल डीजल के दाम किस हद तक बढ़ गए हैं, बिजली की बिल कितनी बड़ी बड़ी आती है। तो महंगाई से मार रहे हो आप जनता को। आजकल मैंने अखबार में पढ़ा कि चुनाव के बाद गैस सिलेंडर के दाम और बढ़ जाएंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, जेएमडी खबर।